इज्जत तो खुदा के हाथ में है, खुदा जिसे चाहे दे। अब खुदा वो है कि खुदा अगर चाहे किसी को अता करना, हदीस है, और पूरी दुनिया उसे हासिल न करने दे, मगर खुदा फिर भी उसे अता करता है। और अगर पूरी दुनिया किसी को कुछ देना चाहे और खुदा ना चाहे तो कोई कुछ नहीं दे सकता। इज्जत उसी के हाथ।